अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है तैयब हुसैन और आप देख रहे हैं तैयब इलेक्ट्रिक एक्स यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको एक मिनी एम्पलीफायर की वीडियो बना के दिखाने वाला हूं। तो ये मैंने एक छोटा सा बोर्ड मंगवाया है। ये आप देख सकते हैं, ये मिनी बोर्ड है। ये TPA 3110 का बोर्ड है और ये 30 मतलब स्टीरियो बोर्ड है, मतलब 30 वाट ये पर चैनल देता है। और इसके कनेक्शन मैं आपको मेंशन कर दूंगा, पिक्चर इसकी कनेक्शन की। तो मैंने इसके साथ ये दो स्पीकर अटैच किए हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ओल्ड हमारे पास एक डेक था, उसके ये स्पीकर थे, तो वो ख़राब था, तो उसके स्पीकर मैंने इसके साथ अटैच किए हैं। तो ये तकरीबन 5 इंच की स्पीकर है। तो सोनी के ये स्पीकर हैं, सोनी कंपनी। तो एक हमने एल पे लगा दी और एक हमने आर पे लगा दी है। तो जो ये छोटा मिनी स्पीकर है वो एक स्पीकर के साथ हमने अटैच कर दी है। ठीक हो गया। और बाकी जो आप देख रहे हैं, इसके कनेक्शन सेम वैसे सेम जो स्पीकर के होते हैं वो मैं आपको मेंशन कर दूंगा पिक्चर में। और इसके साथ हमने एक आध ये जो स्टीरियो लीड है जो हमने इस PC के साथ इसको चलाने के लिए लगाई है। और इसके अलावा मैं इसका अडाप्टर आपको दिखा देता हूँ। तो ये फ्रेंड्स अडाप्टर आप देख सकते हैं, इस अडाप्टर पे मैं इसको चला रहा हूँ। तो ये 12 वोल्ट का अडाप्टर है और 1 एम्पेयर का ये है। तो ये नॉर्मली आप इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप से मिल जाता है। तो जो ये वाली किट थी, ये तो मैंने दराज ऐप से मंगवाई थी। वैसे ही ऑनलाइन भी आप किसी और वेबसाइट से भी परचेज़ कर सकते हैं। अभी मैं लगाकर आपको इस पे म्यूज़िक वगैरह प्ले करके आपको इसका साउंड भी चेक करवाऊंगा। तो ये आप देख सकते हैं PC के साथ ये मॉनिटर वगैरह अटैच है। तो ये बोर्ड भी ऑन है। तो अभी मैं इसको करने लगा हूँ ऑन और इस पर मैं करता हूँ म्यूज़िक प्ले। तो एक ये नॉन कॉपीराइट मेरे पास म्यूज़िक पड़ा है, तो मैं इसे प्ले करता हूँ और आपको चेक करवाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। मज़ीद ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटे के निशान को भी दबा दें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।